दोस्तों, क्या आपका मोबाइल का साउंड बहुत ही कम हो गया है? आपका फ़ोन जब न्यू था उस समय बहुत ही अच्छा आवाज़ आ रहा था। धीरे-धीरे पुराना होने के बाद आपका फ़ोन का साउंड बहुत ही कम हो गया। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताएँगे एक ऐसे सेटिंग के बारे में, यदि आप उसे कर लेते हैं तो आपका जो फ़ोन का साउंड है वो 500 गुना तक बढ़ जाएगा। दोस्तों, यदि आप जानना चाहते हैं कि वो कौन-सा सेटिंग है तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है। तो मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर लेता हूं दोस्तों। यहां आपको एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, एडिशनल सेटिंग या एडवांस सेटिंग। बस इसके ऊपर क्लिक कर देना है दोस्तों। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक कीजिएगा दोस्तों, यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा एसेसिबिलिटी। दोस्तों, ये ऑप्शन आपको यहाँ भी मिल सकता है जहाँ एडिशनल या एडवांस सेटिंग है, लेकिन मेरे में जो है एडिशनल सेटिंग के अंदर ही दिया है। आप लोग में भी हो सकता है दिया हो, या तो यहाँ भी मिल सकता है। तो जहां भी मिले आप लोग यहाँ सर्च बॉक्स में सर्च करके चेक कर लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों हम एडिशनल सेटिंग को ओपन कर लेता हूं। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ आप लोग देख सकते हैं एसेसिबिलिटी का ऑप्शन है, बस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक कीजिएगा दोस्तों, आपको ऊपर साइड 4 ऑप्शन दिख जाएंगे। पहला जनरल, विजन, हेयरिंग और चौथा लास्ट है इंटरेक्शन। दोस्तों आप लोग हेयरिंग पे क्लिक कर दीजिएगा। हेयरिंग पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा दोस्तों, आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा मोनो ऑडियो। बस दोस्तों ये ऑफ मिलेंगे आप लोग में, मेरे में भी ऑफ है। बस इसे ऑन कर लेना है दोस्तों। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से पूरी तरह से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों अब आपको एक ऐप इंस्टॉल करने के लिए बताऊंगा। बस दोस्तों वीडियो के लास्ट में बताऊंगा वो कौन सा ऐप है, लेकिन मैं पहले से इंस्टॉल करके रख लिया हूं। आप लोग को मैं दिखा देता हूं। तो दोस्तों ये वाला ऐप है दोस्तों, इसे ओपन कर लेना है। यदि आप इसमें 1 या 2 सेटिंग कर लेते हैं ना, तो आपका जो मोबाइल का साउंड है ना वो डीजे जैसा बजेगा। आप लोग अभी देखिएगा दोस्तों। तो बस इसे ओपन करता हूं दोस्तों। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सबसे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा बूस्टर, ये वाला ऑफ होगा, इसे सबसे पहले ऑन कर लीजिएगा। इसे ऑन करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ कुछ नहीं करना है, बस मैं जो बता रहा हूँ वही करना है। दोस्तों यहाँ आप लोग देख सकते हैं 125%, 150%, 175% मैक्सिमम, ये 4 ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। आपको सबसे पहले ये 125% वाला जो ऑप्शन है, बस इसके ऊपर क्लिक करके 1 या 2 गाना सुन लेना है। यदि आपका स्पीकर, मोबाइल का स्पीकर का साउंड बढ़ गया है तो आप इससे ज़्यादा नहीं बढ़ाइएगा। यदि आपका साउंड आपके पसंद लायक नहीं है तब 150 पे चेक कीजिएगा दोस्तों। यदि इस पे भी आपका साउंड क्लियर नहीं आ रहा है तब दोस्तों आपको 175 पे चेक करना है। 175 पे यदि आपका साउंड क्लियर आ रहा है तो दोस्तों इससे आगे नहीं बढ़ना है। यहाँ जो लिखा है मैक्सिमम, ये 500 तक बढ़ा देगा दोस्तों। यदि मैक्सिमम पे करते हैं तो 500% तक वॉल्यूम बूस्ट हो जाएगा, और हो सकता है आपका मोबाइल का स्पीकर खराब भी हो सकता है, यानी फट भी सकता है। तो दोस्तों आप लोग 125 से ज़्यादा नहीं बढ़िएगा। दोस्तों आप लोग पहले चेक कर लीजिएगा कि 125% पे सही साउंड आ रहा है या नहीं। दोस्तों इतना करने के बाद आपका जो मोबाइल का साउंड है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बढ़ जाएगा, यानी डीजे जैसा साउंड आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों अब मैं बता देता हूं इस ऐप के बारे में। दोस्तों इसके लिए आपको प्ले स्टोर में चले जाना है दोस्तों। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों यहाँ सर्च बॉक्स में टाइप करना है वॉल्यूम बूस्टर साउंड। इतना सा करने के बाद दोस्तों यहाँ सर्च आइकॉन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों देखिए आपको यहाँ दिख गया होगा, ये जो साउंड का आइकॉन है प्लस प्लस जो दिख रहा है, बस यही वाला ऐप है दोस्तों। इसे आप लोगों को इंस्टॉल करके इसी में वो सेटिंग करना है दोस्तों। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा जरूर से कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।